ট্রাভেল ভিডিওতে আমি আপনাদের নিয়ে যাচ্ছি ক্যালিফোর্নিয়া ট্রিপ, স্টার্টস ফ্রম স্যান ফ্রান্সিসকো। তো এটা স্যান ফ্রান্সিসকো থেকে গাড়ি নিয়ে চলা যাক ক্যালিফোর্নিয়ার দিকে। এটা রোড ট্রিপ, অসাধারণ, দুপাশে অসাধারণ সব সিনারি দেখতে পাচ্ছেন। এটা এটা রোড দিয়ে কিছু ক্লিপস এইভাবে গাড়ির পিছন থেকে। এটা মোস্ট প্রবাবলি একটা সানি, নিশান সানির গাড়ি, নিশান সানির নতুন তখন বেরিয়েছিল। তো এটা চলা যাক। এই রাস্তার দুপাশে অসাধারণ সব, এখানে জমিতে, বিশাল বিশাল জমিতে বড় বড় খামারের চাষ হয়। এখানে দেখা যাচ্ছে এইগুলো কিছু রাফ রেগ, মানে এই র্যান্ডাম ক্লিক না নিয়েছেন আমার ওয়াইফ। তো ছোট গাড়িতে ছোট বসে আছে। সো ওখানে ক্যালিফোর্নিয়ায় আমার এক বন্ধুর বাড়িতে সিনিয়র দাদা আছেন, উনি ওখানে থাকেন, অবস্থা তো ওনার বাড়িতে। এটা ওনার ছেলে, এটা এখন অনেক বড় হয়ে গেছে, খুব মিষ্টি। এটা হচ্ছে ফটো, এটা হচ্ছে ইউনিভার্সাল স্টুডিওর গেটে, একদম গেটে। অ্যাম্বুলেটারে আমার মেয়ে আছে, তো একদম গেটে দেখাই আছে ইউনিভার্সাল স্টুডিও। প্রথম দিনের ট্রিপ ছিল এটা, বেশ ভালো। ফটোগুলো নিট অ্যান্ড ক্লিন দেখা যাচ্ছে, একদম ঝকঝকে। মানে এটা হচ্ছে 2012-এর ছবি, সব অসাধারণ অসাধারণ। জাস্ট ক্লিকগুলো দেখা যাচ্ছে, আমিও কোয়াইট ইয়াং লাগছে দেখতে। এটা ইউনিভার্সাল স্টুডিওর একটা এন্ট্রি পয়েন্ট দেখা যাচ্ছে। এখানে সবাই ফটো তুলছিল, আমরাও তুললাম। তো এটা পুরো ওয়ান ডে ইজ নট এনাফ, ঘোরার জন্য একদিন এনাফ নয়। এখানে যে সব গাড়িগুলোতে শ্যুটিং হয়, সেই গাড়িগুলো দুপাশে সাজানো রাখা আছে। কেউ যদি রামোজি ফিল্ম সিটিতে গিয়ে থাকে, যে ওবি রামোজি ফিল্ম সিটি গায়ে হোঙ্গে, ওবি দেখে হোঙ্গে যে আফটার দি মুভিং শ্যুটিং ফিনিশ, দে আর কিপিং দি কার্স ফর শোপিস হিয়ার অলসো ইন ইউনিভার্সাল স্টুডিও। বি মে বি হাম দেখ সকতে হ্যাঁ, এসে সুন্দর সুন্দর কার রাখা হুয়া হ্যায়। তো ইহাঁ হলিউড পাহাড়, ইয়ে দিস ইজ অ্যাকচুয়ালি বিগ পিকচার, দিস ইজ নট দি হলিউড কাজ ইয়ে হ্যাঁ, ও পাহাড় হ্যায় ও পাহাড় অ্যাকচুয়ালি নেই হ্যায়, পর ইয়ে ইতনা আচ্ছে সে উসকো রাখা গিয়া লাগ রাহা হ্যায় হলিউড কা পাহাড় হুয়া। ইয়াঁ এক বড়া সা এক ইয়ে রাখা, হোর্ডিংস রাখা হ্যায়, ইটস লুকস লাইক হলিউড সিটি। ये है, एज मैं बोल रहा था, एक दिन काफ़ी नहीं है, एक दिन इज नॉट इनफ घोड़ा जन्न घूमने घूमने के लिए एक दिन काफ़ी नहीं है। ये पहाड़ी एरिया है एक्चुअली, पूरा स्टूडियो जो है पहाड़ी एरिया में है। तो ऊपर से नीचे जाने के लिए ऐसा बड़ा बड़ा ये जो घूर्णायमान सीढ़ी रखा हुआ है, তো এ হ্যাঁ বড়া বড়া 4-5-6 ফ্লোর হাইট ইয়ে এক্সেলেটর রাখা হুয়া দেখ সকতে হ্যায়। তো ইয়ে সব হ্যায় বহুত সারা, ইয়াঁ বহু বহুত সারা শো হ্যায়। ইয়ে জো হ্যায় ইয়ে পুরা ইউনিভার্সাল স্টুডিও ঘুম এক ট্রেন মে ঘুম বেট কে ঘুমনে কে লিয়ে হ্যায়। তো ইয়ে ও লাইন মে হ্যায়, বহুত সারা ইন্ডিয়ান্স ভি দেখ দেখ রহে হ্যায়, দে আর নট উইথ আস, দে আর ইন্ডিভিজুয়াল, হ্যাঁ আমাদের সাথ নেই গে লগ সে গে দেখ সকতে। তো ইয়াঁ এক ট্রেন মিলেগি, ও ট্রেন মে যা রে হ্যাঁ। তো ট্রেন মে ঘুমা কে পেলে দিখাতে হ্যাঁ, বহুত সারে যে ইয়ে হ্যাঁ
मूवी का जो सेट लगा हुआ है वो सेट घुमा घुमा के दिखाते हैं, वहाँ उतर नहीं सकते आप, तो ऐसे डिफरेंट डिफरेंट ऐसे दिखाते हैं, तो घुमा घुमा के ये बिल्डिंग दिख रहा है, ये थर्ड 3 फ्लोर का बिल्डिंग है, एक्चुअली ये 3 फ्लोर का बिल्डिंग, 1 फ्लोर का हाइट होगा ये, पर रास्ता दिखाने के लिए ऐसे दिखाते हैं, तो छोटा सा प्लेस में आप बड़ा सा यूनिवर्सिटी दिखा सकते हैं ऐसे ही। और सर ये पूरा इनसाइड यूनिवर्सल स्टूडियो का अंदर का जो मूवी का जहाँ शूटिंग होती है, तो एक ही जगह मूवी एक ही जगह अंदर डिफरेंट डिफरेंट सिनेरियो, कहीं गार्डन का, कहीं हाउसिंग का, हाँ जहाँ लोग रहते हैं ऐसे दिखाते हैं, ऐसे यहाँ से जा रहे हैं ऐसे हाउसिंग के सामने से जा रहे हैं, एक्चुअली ये बिल्डिंग के सामने से जा रहे हैं, तो ऐसे डिफरेंट डिफरेंट आप देख सकते हैं उस वो जो कार ट्रेन जैसे जो ट्रेन है वो ट्रेन में घुमाते हैं, वो ट्रेन में छोटी सी गुड्डी मेरी बारबी, तो ऐसे एक चश्मा देते हैं 3D जो है ना 3D चश्मा देते हैं, तो 3D चश्मा दे के एक 3D ये होगा शो होगा, उस शो देखने के लिए वो पहले से दिया रखे हैं देते हैं, तो ऐसे ये जो है ना इसमें किंग कॉन्ग का जो सिनारी है ना, किंग कॉन्ग का जो ये है वो 3D में दिखाते हैं इसके अंदर, ये जो बिल्डिंग है इसके अंदर ये देखिए, तो उसका वीडियो भी है रखा हुआ है ऐसे, ये देखिए ये जो ये है कैसे हम एक अर्थक्वेक में पूरा, हाँ अर्थक्वेक में पूरा जो स्टेशन कैसे टूट के गिरता है वो दिखाया जाता है इधर, हाँ तो ऐसा फिर वहाँ से निकल के दूसरा एक बिल्डिंग ऐसे दिखाते हैं, यहाँ एक शूटिंग का ये दिखा रहे हैं, देखिए ये भी यूनिवर्सल स्टूडियो के अंदर ही पानी का कि झील का किनारे बहुत सारे बिल्डिंग हैं, तो वो दिखा रहे हैं यहाँ, देखिए दूसरा जो बहुत ही सुंदर लगता है, लगता है सच, ये कोई मॉडल्स नहीं है, लगता है सचमुच किसी का घर है, देखिए ये स्मेल लिया गया हुआ है, तो इसीलिए ऐसे नाक मुंह कैसे निकल गया, कॉमेडी शो जैसे लग रहा है, ये जो कार्टून्स के जो है कार्टून्स के जो ये होते हैं वो दिखा वो है, देखिए कार्टून्स के शूटिंग रहते हैं, ये जो एक्टिंग करके दिखाते हैं इसमें डिफरेंट मूवी का पैनोरामा में लिया गया है, ये सब जो है ना पैनोरामा में लिया गया है इसीलिए ऐसा आया लंबा सा, देखिए ये जो प्लेन एक्सीडेंट हुआ था वो प्लेन यहाँ रखा हुआ है, US में जो प्लेन एक्सीडेंट हुआ था वो प्लेन सचमुच वो प्लेन लाके यहाँ रखा रखा गया है, वो प्लेन यहाँ रखा है इस घर के ऊपर गया है, ऐसे ऐसे बना के रखे हैं ऐसा, सो ऐसे क्रिएट करते हैं जो आप आपको लगे कोई मूवी का सचमुच कोई मूवी का जो घटना है घट रहा है सचमुच, ऐसे ही क्रिएट करते हैं इंडिया में, जैसे रामोजी सिटी में भी ऐसे दिखाया जाता है, तो यहाँ थोड़ा थोड़ा वो लोग थोड़ा एडवांस है, उनका हॉलीवुड थोड़ा पुराना है, तो वो लोग थोड़ा पैसा भी उनके पास ज़्यादा है, तो थोड़ा और सच्चाई उसमें ज़्यादा झलकता है जैसे लगता है, ये देखिए मॉमी जो मूवी हुआ था मॉमी का शूटिंग यहाँ हुआ था, उसका जो मॉडल्स है यहाँ रखा हुआ है मॉमी का, देखिए ये फिर निकलने का
लग रहा है सचमुच हॉलीवुड का जो ये आंकड़ा है। तो ये फर्स्ट डे का, मोस्ट प्रॉबली फर्स्ट, हाँ ये फर्स्ट डे का था। यहाँ 3D 7D तक दिखाया जाता है तो अच्छा है। हम घूम लिए। ये शार्क जो है ये शो में 4D दिखाया गया था, तो मेरे बेटी बहुत रो रही थी, तो वो बहुत छोटी थी तब, 3 4 महीने के, तो हम पूरा कंप्लीट नहीं देख पा रहे थे। वो बहुत रो रही थी क्योंकि वो चेयर हिलता है, पानी ये करता है तो पानी गिरता है उसमें, लगता है आपके साथ सचमुच। ये जो बोल रहा था ना, ये जो स्वेटर है ये बहुत ही, जो घनायमन श्री है बहुत ऊंचा है, 4th 5th फ्लोर हाई, ऊपर पूरा पहाड़ी से नीचे तक आया गया है। ये देख देख सकते हैं आप, बहुत ही लंबा जो सीढ़ी है, इलेक्ट्रिक, बहुत ही बड़ा है ये सीढ़ी। हाँ, 3 4 फ्लोर ऊपर से नीचे उतारा जाता है इसमें। इसमें चढ़ना भी एक अलग अलग सा एक हाँ एक्सपीरियंस है, इतना बड़ा सीढ़ी में चढ़ना। देखिए बहुत ही लंबा, जो इसका फी ज़्यादा नहीं था तब। मुझे जितना याद है तो हमारे पास 1 1 वीक का जो ये था, वो 1 वीक तो कोई जा नहीं सकता, तो हमारे पास 1 वीक का था। हम 2 दिन गए थे तो अराउंड फैमिली पास था, तो उसमें अराउंड $60 समथिंग था 2012 में, तो $60 घूमने के लिए बहुत ज़्यादा नहीं। आजकल तो यहाँ बहुत ज़्यादा लगता है, हाँ डॉलर के भाव बढ़ जाने से, तो तब 50 रुपीज़ था। हाँ तो उस हिसाब से, इंडिया के हिसाब से तो देखा नहीं जाता, वहाँ $60 मीन 60 रुपीज़ ही लोग काउंट, रुपीज़ जैसे ही काउंट करते हैं जो जो बहुत ज़्यादा दिन रहते हैं। तो यहाँ जुरासिक पार्क का जो ये है ना, वो अंदर ये जो लास्ट सीन, उसमें भी एक राइड है, वो राइड में भी आप लोग चढ़ सकते हो चाहे तो। अब तो बहुत बदल गया होगा जुरासिक पार्क का, ये मस्त है। ये जो राइड है इसमें सचमुच लास्ट जो सीन है उसमें सचमुच लगता है जो वो आपको, जो ये डायनासोर आपको खा जाएगा। ये है ट्रांसमीटर का, इसमें भी एक राइड है, वो भी अच्छा लगता है, एकदम लगता है आपके सामने सब हो रहा है, आपके साथ हो रहा है। यहाँ भी एक राइड है, तो यूनिवर्सल स्टूडियो रात हो गया घूमते घूमते, ये रात का ऑलमोस्ट बहुत देर हो गया था। तो तब यहाँ बहुत अद्भुत एक घटना हुआ था, तो मेरा कार कहाँ रखा था वो नहीं मिल रहा था, तो मैंने GPS में लगा के रखा था, फिर भी वो कार नहीं मिल रहा था। कौन सा फ्लोर में कितना, मीन्स बहुत सारा फ्लोर, 10 12 फ्लोर के हर फ्लोर में गाड़ी रखा था, तो कहाँ बच ये रहा था नहीं मालूम पड़ रहा था। तो वहाँ ऐसे 2 बिल्डिंग था जहाँ कार रख सकते हैं, तो बहुत ही भीड़ होता है, तो कार रखना है तो बहुत पहले से थोड़ा मार्क करके रखो या GPS में सेट करके रखो, यहाँ मैंने गाड़ी रखा था। ये बहुत रात का हो गया, पहले दिन का ये लास्ट सीन होगा, लास्ट लास्ट में भी एकदम रात हो गया था, तो वापस लौटने का ये था पहले दिन का जो हम सैन फ्रांसिस्को से सैन डिएगो जा रहे थे। वो रास्ते में हम एक दिन यहाँ पूरा दिन रुके थे, एक दिन सारा दिन यूनिवर्सल स्टूडियो घूमे थे, तो एक दिन में हमारा मन नहीं भरा, तो हम दूसरे दिन भी जब वापस आ रहे थे सैन डिएगो से, तब भी हम दोबारा वहाँ वापस गए, दोबारा एक दिन घूमे, फिर से वो हम हमारे जो सीनियर दादा थे उनके घर में रुके। एक्चुअली वो बहुत ही अच्छे हैं, तो हमारा जो ट्रेन, हमारा जो होटल बुकिंग था उसने कैंसिल कराया, कैंसिल करा के हमें बोला हमारे इतना दिन बाद मिलेंगे, तो हमारे सारा दिन घूम फिर रात को आके हमारे साथ रुक, तो उनके बाद हम टाल नहीं पाए, तो उनके साथ जाके रहे तो अच्छा लगा। एक्चुअली बहुत ही अच्छा लगा, भाभी भी बहुत अच्छी है, बच्चे के साथ खेले, मेरे
बेटी को बहुत प्यार करें। अच्छा, तो ये लास्ट सीन होगा तो देखिए, गुड़िया लास्ट कुछ पिक्चर निकलते हैं। थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड जा रहा हूँ, वीडियो बड़ा हो रहा है, 15 मिनट हो गया। तो ये दूसरा है, ये मैं बाद में दिखाऊंगा। ये सैंडियागो में जो ये है ना, सैंडियागो बोल रहा हूँ, बीच में जहाँ डिज्नीलैंड है, डिज्नीलैंड का फोटोज है ये। ये बाद में नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा। ओके, थैंक यू।